हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू शॉर्ट वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने बजीज पैरट को क्या खिलाएं जिससे वो हेल्दी और एक्टिव रहें। अब विंटर आने वाला है तो आप इन्हें सॉफ्ट फूड खिलाएं ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे कि स्प्राउट्स खिलाएं, चने खिलाएं उबले हुए, और इनको ज़्यादा से ज़्यादा कैल्शियम ब्लॉक भी खिलाएं। बस एक कैल्शियम ब्लॉक लगाएं, एक अपने केज में, ज़्यादा ना लगाएं, उसके नुकसान भी हैं। और अगर एक सिंगल लगाएंगे तो उसका फ़ायदा भी है, इनकी इम्यूनिटी बूस्ट होगी। धन्यवाद। और कुछ पूछने के लिए कमेंट करें।